अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम वलीद है और आप देख रहे हैं मेरा आज पहला व्लॉग। इसमें मैं अपने डेयरी फार्म दिखाऊंगा। आपसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरा साथ दें। आज मैं आपको अपने मुकम्मल फार्म की सैर कराऊंगा और अपने जानवर दिखाऊंगा। फिर दोबारा चलते हैं अपने फार्म की तरफ और मैं आपको अपने फार्म की विज़िट कराता हूँ। ये देखें माशाल्लाह, एक भैंस ये पट्ठे खा रही है। ये देखें एक भैंस ये है, देख सकते हैं आप सब। ये देखें पट्ठे कुतर के पाए सी या खा गई। हाँ देखो, एक आ छोटी बजी है, एक आवा ते एक आवा कट्टा बज्या अपना माशाल्लाह। कट्टा अपना रेड़ी दे विच जोईदा वा, पट्ठे पुट्ठे कड्ढी दे आ। कट्टा अपना माशाल्लाह सोहना वा। अगर कट्टा सोना दे कमेंट दे विच राय दिओ कट्टे दी। आ कट्टा अपना वेख सकदे जे। ते आ अपना को तकरीबन एक चारे झोटियां अल्लाह खैर करे सून वालियां। दो मज्झां आ बजियां वा ते दो मज्झां आ बजियां ते एक कट्टा अपना आ वा। कट्टा भी वेख सकदे जे तुसीं। कट्टा सोहना माशाल्लाह। अपना डेरा वेख सकदे जे, डेरे दी ऐ सफाई सुथरा साफ माहौल आ। ते गोया आपां पट्ठे कुतरन तो पहलां ही कट्ठा कर लिया सी, वेख सकदे जे। ते मझां खलो गईयां वा, इन्हां नूं पट्ठे डाह्ने ते पानी पाने आ। चलदे हैं निक्के कट्टियां दी तरफ, तुहानूं निक्के कट्टे दिखाने हैं जी। आ वेख सकदे जे निक्के कट्टियां नूं भी पट्ठे पाए सी ते खा रहे निक्के कट्टे भी पट्ठे। आ वेखो एक कट्टा निक्का आ बज्झा वा ते एक निक्का आ बज्झा वा। ते अज्ज साडा पहला व्लॉग सी ते चैनल नूं सबसक्राइब करना वा, वीडियो नूं लाइक करना वा ताकि मेरा हर एक व्लॉग आने वाला तुहाडे तक पहुँच सके। अगर हमारा आज पहला व्लॉग पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में अपनी राय ज़रूर बताएं और दूसरों को शेयर करें। ये हमारा सादा सा सिंपल सा व्लॉग था। अब मुझे दें इजाज़त और आप हमारी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें और हर एक आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर एक आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। शुक्रिया। ये आप देख सकते हैं कि भैंस को पानी पिलाने के लिए मैं ले आया हूँ। ये देख सकते हैं भैंस पानी पी रही है। ये देखें माशाल्लाह भैंस की सेहत देखें। भैंसों को सब्ज़ चारा ताज़ा डालते हैं, पानी फ्रेश निकाल के पालते हैं। और ये हमारे पास एक भेड़ है, एक छतरा भी है। और ये था आज का मेरा फर्स्ट व्लॉग। इसको लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें और हर एक आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सकें। ये देख सकते हैं और मुझे अब दे इजाज़त। शुक्रिया।